दोस्तों आप भी कोई कार्टून वीडियो या फिर कॉमेडी वीडियो बनाते हो और उसमें साउंड डालने के लिए आप अभी तक ये ढूंढ रहे हो कि आपको कौन सी एप्लीकेशन यूज़ करना है। सो गाइस ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। गाइस इसके लिए आपको सिंपली प्ले स्टोर में जाना है, वहाँ पर लिखना है कार्टून साउंड इफेक्ट्स। कार्टून साउंड इफेक्ट्स लिख के जब आप सर्च करोगे आपको बहुत सारी एप्लीकेशंस देखने को मिलेंगी और आपको ये वाला एप्लीकेशन वहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद गाइस जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे आपको काफ़ी सारे यहाँ पर साउंड इफेक्ट्स दिखाई देंगे, जिन्हें आप वन बाय वन प्ले करके देख सकते हो। अब गाइस आपको जो भी आपका सीन है उसके अकॉर्डिंग आपका जो भी म्यूजिक है वो ले लेना है। और आप गाइस इसको आप अपनी जो भी वीडियो एडिटिंग एप्लीकेशन है काइन मास्टर, वीटा या फिर जो भी आप एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो, वहाँ पे जब अपनी वीडियो में जाओगे, साउंड सिलेक्शन के ऑप्शन में आओगे, साउंड सिलेक्शन के ऑप्शन में आने के बाद आपको लोकल म्यूज़िक में ही यहाँ पर दिखाई देगा। आप उसे चाहे तो पहले रीनेम भी कर सकते हो और सिलेक्ट करके आप एक बार प्ले करके देख सकते हो। तो गाइस था ना ये एक मज़ेदार वीडियो। गाइस इस वीडियो के लिए आप वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।